देखने को मिल जाता है। सैमसंग पे हुआ है, ये कैसा साउंड था। एक ऐसा स्मार्टफोन जिसको मैंने सोचा नहीं था कि काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन होगा इस प्राइस सेगमेंट में। आज की इस वीडियो में आपको उसका पूरा रिव्यू देने वाला हूँ। सबसे पहले मैं बता दूँ दोस्तों कि मैं जब अपना दूसरे वेबसाइट पे काम कर रहा था, मतलब कोई और वेबसाइट यूट्यूब खोला या फिर गूगल खोला, वहाँ पे मैंने हर जगह इसके एड्स देखे। मैं सच में इससे परेशान हो गया था। कम से कम मैंने इसका ऐड 40 से 50 बार एक साइट पे देखा है। तो फिर मैंने इसके ऊपर एक मतलब उसको मैंने सर्च किया तो काफ़ी अच्छा मुझे इसका प्राइस सेगमेंट लगा दोस्तों। इस मतलब प्राइस सेगमेंट थोड़ी हाई है दोस्तों, लेकिन प्राइस सेगमेंट के हिसाब से इसका जो फीचर्स है दोस्तों मुझे काफ़ी अच्छे लगे दोस्तों। इवन इसके कैमरा क्वालिटीज़ भी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। तो दोस्तों वेलकम बैक टू माय अदर वीडियो और आपका हमारे एक और वीडियो में स्वागत है दोस्तों। वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मेरे चैनल पर टेक से रिलेटेड सभी प्रकार के वीडियोस आते रहते हैं। सो लेट्स बिगिन द वीडियो। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे नाम क्लियर कर दूँ, जिस डिवाइस के ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूँ वो है सैमसंग गैलेक्सी F62। जी दोस्तों, सैमसंग गैलेक्सी F62 के ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि दोस्तों इस डिवाइस की मैंने जब फीचर्स देखी और उसके प्राइस सेगमेंट देखी तो मुझे काफ़ी अच्छी लगी दोस्तों। और मैं दिल खोल के बोल सकता हूँ कि आपको उस प्राइस सेगमेंट पे ये मोबाइल अगर मैं आपके पास बजट है तो आप जाइए और तुरंत पहले उसी को ऑर्डर कीजिए, क्योंकि वो काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करूँ उसके डिस्प्ले के बारे में। इसमें आपको 6.7 इंचेस का सुपर एमुलेटेड प्लस डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। कलर्स आपको इसमें सुपर एमुलेटेड होने के काफ़ी ब्राइट देखने को मिलेंगे और इसमें आपको एज लाइटनिंग भी देखने को मिल जाएगी दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे आपको सुपर एमुलेटेड है। और इसके कलर्स तो आप जब बाहर जाएंगे तो वो भी काफ़ी ब्राइटिंग दिखेंगे। ब्राइटनेस इसकी काफ़ी तेज़ होगी। एक चीज़ में मुझे दोस्तों बेकार लगा, इसका जो रिफ्रेश रेट है दोस्तों इसमें काफ़ी कम दिया जा रहा है। इसमें आपको 60 हर्ट्ज़ का सिर्फ रिफ्रेश रेट दिया जा रहा है सुपर एमुलेटेड के साथ साथ दोस्तों। यहाँ पे आप अगर 90 हर्ट्ज़ या फिर 120 हर्ट्ज़ रख देते तो ये काफ़ी अच्छा हो जाता है, लेकिन दोस्तों फिर भी 60 हर्ट्ज़ काफ़ी ठीक है। इवन तो पहले बता दूँ, अगर मैं आपके पास एक स्मार्टफोन है उसमें अगर ये 3 चीज़ें है तो आपका स्मार्टफोन एक फ्लैगशिप लेवल आपके लिए ज़रूर कहलाएगा। कोई के लिए भले कहलाए चाहे ना कहलाए, आपके लिए ज़रूर कहलाएगा दोस्तों। मैं अपना बता रहा हूँ, प्रोसेसर, डिस्प्ले, कैमरा, ये 3 चीज़ें दोस्तों एक स्मार्टफोन में काफ़ी निर्भर करता है कि आपका कैसा है। अगर मैं आपका ये प्रोसेसर और डिस्प्ले और कैमरा काफ़ी अच्छा है तो आप समझिए आपका स्मार्टफोन फ्लैगशिप है। मैं बोल रहा हूँ, खुद बोल रहा हूँ, क्योंकि मैंने ये बिलीव किया है दोस्तों। तो इसका मैंने डिस्प्ले आपको बता दिया। अब मैं आपको यहाँ पे प्रोसेसर बता दूँ। डिस्प्ले के बारे में मैंने बता दिया। अब यहाँ पे बात करता हूँ दोस्तों इसके प्रोसेसर के बारे में। तो इसका प्रोसेसर जो है दोस्तों, इसमें आपको सैमसंग गैलेक्सी का Exynos 9825 प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है दोस्तों। ये आपको प्रोसेसर मैं बता दूँ, फॉर एग्जांपल आप जब अंतुतु स्कोर पे जाकर आप चेक करते हैं तो इसका आपको 3,80,000 के आसपास आपको देखने को मिलेगा इसका अंतुतु स्कोर। डे बाय डे यूजेस में आपको ये और इम्प्रूवमेंट देगा या फिर थोड़ा कमी आपको देखने को मिल सकती है, लेकिन दोस्तों इसके प्रोसेसर के हिसाब से काफ़ी अच्छा मोबाइल आपका वर्क करने वाला है। दूसरी चीज़ मैं बता दूँ दोस्तों, इसके प्रोसेसर में आपको गेमिंग खेलो तो वो भी आपको काफ़ी अच्छी फील देखने को मिलेगा दोस्तों, कोई लैग नहीं देखने को मिलेगा। और दोस्तों जो इसके प्रोसेसर के साथ जो इसका एक और कॉम्बिनेशन है, इसका UI दोस्तों, इसमें आपको Android 11 बेस्ड देखने को मिलता है दोस्तों। मतलब इसमें आपको Android 11 प्री इंस्टॉल देखने को मिलता है One UI 3.1 के साथ दोस्तों। तो इसमें जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिलेगा। आप कोई भी बैकग्राउंड में ऐप रन कीजिए या फिर कोई भी ऐप्स को आप खोलिए, वो बिल्कुल स्मूथली काम करेंगे दोस्तों। ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा दोस्तों इसका प्रोसेसर और UI दोस्तों। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आ रहा होगा इसका UI और प्रोसेसर दोस्तों। तो अगर मैं पसंद आ रहा है तो कमेंट कीजिए मुझे दोस्तों, क्योंकि मुझे भी पता चलना चाहिए कि आप लोगों को कितना पसंद आ रहा है दोस्तों इसका प्रोसेसर और UI। और मैं आपको यहाँ बता दूँ, अगर मैं आप कोई गेमिंग कर रहे हो तो वहाँ पे आपको 3 रीजंस की वजह से आपको गेमिंग क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी दोस्तों। 3 रीज़न क्या, बहुत सारे रीजंस है, लेकिन मैं यहाँ पे 3 मेन रीजंस की बात कर रहा हूँ। सबसे पहले तो इसकी बैटरी लाइफ। इसमें आपको 7000 mAh की बैटरी देखने को मिलती है विद 25 वाट का फास्ट चार्जर दोस्तों। यहाँ पे चार्जर जो है थोड़ी छोटी तो है 25 वाट का, लेकिन 7000 mAh की आपको बैटरी दे रही है दोस्तों। तो हालांकि समय लेगा थोड़ा आपको चार्ज करने में 7000 mAh की बैटरी, लेकिन काफ़ी लंबा चलेगा दोस्तों। और इसकी जो दूसरी चीज़ आपको गेमिंग को इंप्रूव कर रही है वो इसका प्रोसेसर, सैमसंग गैलेक्सी Exynos 9825 का प्रोसेसर दोस्तों। और तीसरी चीज़ जो आपको इंप्रूव कर रही है वो इसका डिस्प्ले है, सुपर एमुलेटेड डिस्प्ले। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे मैंने 2 चीज़ें तो क्लियर कर दी, प्रोसेसर और इसका डिस्प्ले। अब लास्ट आता है इसका कैमरा। हाँ दोस्तों, कैमरा इसका काफ़ी कूल होने वाला है, क्योंकि इसमें आपको पीछे की साइड 4 कैमरास देखने को मिलते हैं।
64 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल। इसमें आपको 2-2 मेगापिक्सल के जो फालतू के लेंसेज रहते हैं वो आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा दोस्तों कि आपको फालतू वाले 2-2 माइक्रो मोनो ये सब देखने को मिलेगा। इसमें आपको 64, 8, 5, 5 का कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा। और क्लियरिटी की तो इसकी आप पूछिए, सैमसंग का ओरिजिनल सेंसर लगा है, प्लस आपको काफ़ी अच्छी फोटोज़ क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। मैं यहाँ पे खुद तो मोबाइल को यूज़ नहीं किया हूँ कि फ़ोटो क्लिक्स कर पाऊँ, लेकिन जो मैंने 1-2 साइट्स पे सर्च किया वहाँ पे मैंने जो फोटो क्वालिटीज़ देखी दोस्तों वो मुझे काफ़ी अच्छी लगी दोस्तों। मैं यहाँ पे आपको थोड़ा एग्जांपल्स दिखा दे रहा हूँ उस फ़ोन की फ़ोटो क्वालिटी की। तो ये देखिए दोस्तों, काफ़ी अच्छी अच्छी फ़ोटोज़ निकाल लेता है। जैसा कि मैंने अपने साइट्स पर सर्च किया था तो वहाँ पर मुझे ये सारी फ़ोटोज़ मिली। वही दोस्तों आगे की साइड हम लोग इसके अगर कैमरा की बात करें तो इसमें आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है, जो आपकी फ़ोटोज़ को काफ़ी इंप्रूव कर देगा दोस्तों। मतलब पूछो मत, यहाँ पे आपका कैमरा अच्छा हो गया, डिस्प्ले अच्छा हो गया, प्रोसेसर हो गया, और क्या चाहिए भाई इस प्राइस सेगमेंट में। तो अब मैं आपको यहाँ पे बिना कंफ्यूज किए इसके प्राइस सेगमेंट आपको बता दूँ। इसकी प्राइस सेगमेंट है दोस्तों, प्राइस है इसका 23,999, 24,000 का है ये दोस्तों। लेकिन 24,000 के हिसाब से जो इसमें प्रोसेसर है, जो इसके फीचर्स है दोस्तों वो मुझे काफ़ी अच्छे लगे दोस्तों। इवन आपको कैमराज में कुछ और फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स भी देखने को मिल जाते हैं, जैसे सैमसंग सॉरी दोस्तों, यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे बैकग्राउंड में तो आपको एक बल्कि पटाखा छूटने का साउंड देखने को मिला होगा दोस्तों, तो सॉरी इसके लिए। हाँ था दोस्तों, हाँ मैं यहाँ था। इसका जो प्रोसेसर, डिस्प्ले और कैमरा देखने को मिलता है कॉम्बिनेशन तीनों का, वो काफ़ी अच्छा लगा दोस्तों। उम्मीद दोस्तों आप लोगों को ये स्मार्टफोन पसंद आया होगा इस प्राइस सेगमेंट में। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दो यार, मेरे लिए नहीं तो मोबाइल के लिए लाइक कर दो, और चैनल को सब्सक्राइब कर दो दोस्तों। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों। अगर पसंद आया तो इसके लिए भी कमेंट करके बता दो, नहीं तो दोस्तों कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन शेयर जरूर कर दीजिएगा F62 के बारे में दोस्तों। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे।